गाइस यार बहुत तगड़ा इशू हो चुका है। तो यहाँ पे पहले तो KTM वाले भाई मिले उस टाइम भी स्टार्ट में ही, अभी एक और भाई ने इनसे मैंने टो करवाया है। तो 7-8 साल हो गए। इंजन तो ठीक है, अभी हुआ जस्ट इधर पीछे ऐसे सेल्फ नहीं उठा रही है। हाँ मारना ये ना हीट हो गई है यार, इससे ज़्यादा हीट हुई। तो कौन सी है? 200 ये बाकी देखो भाई कितनी गंदी आवाज़ आ रही है। और अभी हम पूरा घूम के आए हैं कुछ, अभी देखते हैं क्या दुकान तक पहुँच जाएंगे यार, बस प्रॉब्लम ठीक हो जाए। बाइक हो गई है बंद, अभी सामने रुके हैं तो KTM वाले क्या बोला आगे। तो भाई ने हमारी हेल्प किया यहाँ पे, स्पेशली थैंक्स भाई के लिए। तो यार इन्होंने स्टार्ट तो करवा दी कम से कम, आवाज़ बहुत गंदी हो रही है यार हद से। ये देखो सुन सकते हो आप कितनी गंदी आवाज़ आ रही है। तो गाइस हमारी बाइक हो चुकी है यहाँ पे लोड, और अभी ले जा रहे हैं हम इसको नेर चौक ठीक करवाने के लिए। तो चलते हैं, फिलहाल सीन तो हो गया है, टेम्पो यहाँ पे बुलवा लिया हमने। तो गाइज़ अभी जा रहे हैं हम चंडीगढ़ से उन्ना, क्योंकि उन्ना में हमारे भाई रहते हैं और भाई के साथ हम निकलेंगे सीधा घर को। और अभी के लिए हमारी यहाँ पे राइड शुरू हो चुकी है। और भाई यार धूप बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगी है, पर धूप के साथ साथ हवा यार बहुत ही ज़्यादा तेज़ चल रही है। तो ज़्यादा हम बाइक को नहीं भगा रहे हैं, नॉर्मल स्पीड पे जाएंगे क्योंकि ऑलरेडी हवा बहुत ही तेज़ चल रही है। तो नॉर्मल चलते हैं और लेट्स गो। यार गाइस बाइक हो गई है बंद, अभी सामने रुके हैं तो KTM वाले उनसे जा करते हैं। पता नहीं बंद हो गई चलती है। नहीं पहली बार हुआ आज जिंदगी में, आज पहली बार हुआ ऐसा। 7-8 साल हो गए। इंजन तो ठीक है, अभी हुआ जस्ट इधर पीछे ऐसे सेल्फ नहीं उठा रही है। हाँ मारना ये ना हीट हो गई है यार, इससे ज़्यादा हीट हुई। तो कौन सी है? 200 हाँ ये तुम्हारा डीजल गई। मेरा भी उस दिन हीटिंग थी कि दस रहा ना। नहीं दूसरा है, इसको ना ठंडा दौड़। इसका पता क्या हुआ सुनो, ये मैं अराउंड चला होगा 100 से प्लस था, मैं 100 प्लस चला हुआ था मैं। और एकदम इसने पावर छोड़ दी वाले, तो मैं जस्ट में खींच रहा ना एक्सीलेटर, मेरे को फील हो गया पावर छोड़ दी। पावर छोड़ दिया ना, मिसिंग मारी बीच में। मिसिंग नहीं मारी बिल्कुल, एकदम पावर छोड़ दी। मेरे को ऐसे पता लग गया, मैंने एकदम इसको डाउन मार दिया कि रोड साइड कर दिया। टंकी तो फुल है यार। मेरा कोई रुक जाता, कोई बंदों को बुलाया। अच्छा बुला लिया है, मैं तो पता नहीं कौन बंदा जा रहा है यार अकेला। बंदा जा रहा है, अभी तो उनको फोन किया मैं, देख लो। कौन जा रहे हैं आप? हाँ भाई के पास जा रहा हूँ, जान तो मैंने घर से सरका घाट। हेलो हाँ आपके पास भी एक सब्जी देख खाना मेरे को लगता है गर्म कैसे गर्म देख मैंने टॉप भी जाती है, लेकिन कब पीने वाली है। पता क्या होता है, यहाँ सो नहीं करेगी, लेकिन ना मेरे साथ हुआ था ऐसा, मेरी का वो चेंज हुआ है पूरा। आवाज आई पहले इससे छोड़ने से टायर टूर तो चल रहे हैं ना, करती आवाज है, टायर तो चल रहे हैं। मेरे को तो ऐसा लगा इंजन सीज हो गया भाई। इंजन सीज हो गया? नहीं इंजन सीज हो गया, टायर भी जाम हो जाता है। तभी होता है सर, तब टायर भी जाम हो जाने थे। इंजन ऑयल तो फुल है, देखा चेक कर लो साइड है। ठंडा दो जहाँ तक मेरे को लग रहा है ना, ये कितनी गर्म हो गया चलो सीधा। और मेरी तो सेल्फ हम नहीं उठा रही, ये लगाओ नीचे लगाओ ना, मेरे को लग रहा है इंजन ऑयल भी है इसमें। चलो अभी देखो, अब देखो नीचे लाया इधर लगा देना साइड में। चलो चलो
आगे अगले 2 किलोमीटर आगे चले जाओ बोलते हैं अच्छा सही सिटी हमारे एजेंसी का बता देगा क्या इसको मंडी मंडी से यार क्या तो गाइस यार बहुत तगड़ा इशू हो चुका है। तो यहाँ पे पहले तो KTM वाले भाई मिले, उस टाइम भी स्टार्ट नहीं हुई। अभी एक और भाई मिले, इनसे मैंने टो करवाया है, तो जाके बाइक में स्टार्ट तो हो गई है। और आवाज़ सुनो आप, इंजन से कैसी आवाज़ आ रही है यार, बहुत ही गंदी आवाज़ आ रही है, बहुत ही गंदी। और इतनी जोर से भी मन नहीं कर रहा है चलाने का, पर देखते हैं मैकेनिक तक तो कैसे न कैसे पहुंचानी है। क्या बोला आगे तो भाई ने हमारी हेल्प की है यहाँ पे, तो स्पेशली थैंक्स भाई के लिए। तो यार इन्होंने स्टार्ट तो करवा दी कम से कम। आवाज़ बहुत गंदी हो रही है यार, हद से ज़्यादा। ये देखो, सुन सकते हो आप कितनी गंदी आवाज़ आ रही है। अगर आपकी बाइक में वैसी आवाज़ आई ना तो चलाने का बिल्कुल मन नहीं करेगा, पर मजबूरी है। तो देखते हो भाई कितनी गंदी आवाज़ आ रही है। और अभी हम पूरा घूम के आए हैं कुछ, अभी देखते हैं क्या दुकान तक पहुँच जाएंगे यार, बस प्रॉब्लम ठीक हो जाए। तो गाइस हमारी बाइक हो चुकी है यहाँ पे लोड, और अभी ले जा रहे हैं हम इसको नियर चौक ठीक करवाने के लिए। तो चलते हैं, फिलहाल सीन तो हो गया है, टेम्पो यहाँ पे बुलवा लिया हमने। तो भाई यहाँ पे पूरा इंजन खोल दिया है अभी चेक करवाने के लिए। और ये देखो भाई कितनी पूरी तरीके से इंजन की ऐसी तैसी हो रही है। और यहाँ पे जो है जहाँ पे मैंने पहले सर्विस कराई थी वहाँ पे उन्होंने इंजन ऑयल फिल्टर चेंज नहीं किया था, जिसकी वजह से इंजन वहाँ पे लो प्रेशर वार्निंग आ रही थी। और मैंने बहुत जगह चेक करवाया, उन्होंने बोला कि ऐसी है, सेंसर इशू है, ये वो फलाना ढमकाना। किसी ने नहीं बताया कि भाई, क्योंकि इंजन ऑयल वहाँ पे फुल शो कर रहा होता था, तो किसी ने पता नहीं क्या ही सीन है। पर खैर जो अगर आपकी बाइक में ऐसा कोई इशू है तो सही जगह चेक करवाएं, सही बंदों से चेक करवाएं, बस ये कहता हूँ, नहीं तो ऐसा हालत होते हैं। तो गाइस कल तो हमने अपनी बाइक को जो है रात को जो है नेर चौक में छोड़ दिया था, और नेर चौक से हम वापस फिर उन्ना आए। और बाइक में भाई रात को इतनी ठंड थी, हद से भी ज़्यादा, बट कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी हमने बाइक को वापस हम उन्ना पहुँच गए। अभी हम बाइक के साथ जा रहे हैं वापस घर को। और भाई धूप बहुत ही ज़्यादा प्यारी निकली हुई है, क्योंकि यार ठंड में ना धूप में चलाने में मज़ा आता है। क्योंकि ठंड में तो भाई बाइक में बिना धूप ना हो रहा तो इतनी ठंड लगेगी हद से भी ज़्यादा। पर अभी धूप भी बहुत प्यारी लगी हुई है और चलने का मज़ा भी है। तो कोई नहीं भाई, बाइक के साथ इशू हो गया पर कोई दिक्कत नहीं है। तो इस शो के लाइफ में अप डाउन चलते रहते हैं, बहुत सी प्रॉब्लम्स आएगी, आती जाती रहती है, लाइफ का नाम ही यही है। पर अभी जा रहे हैं हम घर को वापस, और इस ब्लॉग को करेंगे यहीं पे एंड, बाइक को लाएंगे उस टाइम नेक्स्ट ब्लॉग भी डालेंगे। वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करें, और अपने वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।